बहुत उदास है दिल मेरा, पर किसी को पता है क्या हाल मेरा। एतबार तो हर कोई कर लेता है, पर कोई करेगा क्या इंतजार मेरा। मैंने अपनी नजरों के सामने उगे सूरज को डूबते देखा है। एक शख्स है टूटे दिल का, जिसे वक्त से लड़ते देखा है। हाथों में चलती रोशनी लेकर तूफानों में चलते देखा है। सबको हंसाया करता है वो, उसे अकेले में रोते देखा है। वो कहता है छोड़ दिए मैंने सारे गम इश्क के बाजार में, पर उसकी आंखों में मैंने देखा है वो रहता है किसी के इंतजार में। न जाने किस मिट्टी से बना उसका दिल अनोखा है। एक शख्स है टूटे दिल का, जिसे वक्त से लड़ते देखा है। हाथों में चलती रोशनी लेकर तूफानों में